औरत होने का दर्द कौन समझता है, बस हर कोई परखता है। कभी माँ कभी बीवी बनकर बलि की देवी बनती है, 9 महीने गर्भ के बीज को पल पल खून से सींचती है, नव कोपल के फूटने के लंबे इंतजार को झेलती है। कौन आगे बढ़कर प्यार से माते का पसीना पोंछता है, नव जीवन के खिलने के असहनीय दर्द को कौन समझता है, बस हर कोई परखता है। माँ बनकर अपने जिगर के टुकड़े को हर दिन बढ़ते देखती है, कभी प्यार से तो कभी डांट से पुचकारती है, खुद भूखा रहकर भी हर एक का पेट भरती है, कभी रात का बचा भात तो कभी दिन की बची रोटी खाती है। इस बलिदान को कौन समझता है, बस हर कोई परखता है। कभी पति कभी बच्चों की दूरी को कम करते पिस जाती है, बच्चे लायक हों तो पिता का सीना गर्व से फूलता है, परीक्षा में कम अंक मिले तो हर कोई ममता को कोसता है। हम सफर के माते की हर सिकंद को तुरंत भांप लेती है, इस ममता को कौन समझता है, बस हर कोई परखता है। कभी बेटी कभी बहन बनकर सब सह जाती है, कभी बाप कभी भाई के गुस्से में भी मुस्कुराती है, मायके के बचपन के आंगन का हर कर्ज चुकाती है, अपने हर गम हर दुख में भी सबका गम भूल जाती है। इस दुलार को कौन समझता है, बस हर कोई परखता है। कभी प्रेम का बनकर कभी दोस्ती के नाम पर चली जाती है, खुद गुस्सा होकर भी अपने प्रेमी को हर पल मनाती है, प्रेमी के मन की हर बात बिन कहे समझ जाती है, अपना हर आंसू उससे छुपा लेती है, कभी उसकी याद में तो कभी बेरुखी में तड़पती है। इस जलन को कौन समझता है, बस हर कोई परखता है। कभी बहू बनकर दहेज के नाम पर ताने सह जाती है, बेटी पैदा करने पर गुनाहगार ठहराई जाती है, कभी प्रसव तो कभी गर्भपात की पीड़ा को झेल जाती है, अपने ही अरमानों की अर्थी अपने कंधे पर उठाती है। इस संवेदना को कौन समझता है, बस हर कोई परखता है। तो दोस्तों, औरतों का सम्मान करें, जैसे खुद के घर की बहू बेटियों का सम्मान करते हैं, वैसे ही दूसरों के घर वालों की बहू बेटियों का सम्मान करें। दोस्तों,